إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن نفس عن مسلم كربة نفس الله بها عنه كربة من كربات يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة محترم حاضرین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد ابتدائی زمانے میں جو کام انجام دیے اس میں مسجد نبوی کی تعمیر اور اس کے بعد جو دوسرا اہم کام تھا وہ مہاجرین اور انصار کے درمیان مواخات اور بھائی چارہ قائم کرنا تھا اسلامی معاشرے اور اسلامی سماج کی ایک بہت بڑی بنیاد باہمی اخوت یہ ایک بہت اہم رشتہ ہے جو ایمان کی وجہ سے قائم ہوتا ہے دنیا میں انسانوں کو آپس میں جوڑنے کے لیے بہت سارے رشتے ہیں نسب کی بنیاد پر بھی انسان جڑتے ہیں اور وطن کی بنیاد پر بھی جڑتے ہیں زبان اور علاقے کی بنیاد پر بھی ان کے درمیان ایک رشتہ قائم ہوتا ہے بہت سارے رشتے ہیں جو انسانوں کو ایک دوسرے سے جوڑتے ہیں لیکن سب سے مضبوط رشتہ اور سب سے طاقتور رشتہ وہ ایمان اور عقیدے کا رشتہ ہے انما المؤمنون اخوة قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمام اہل ایمان آپس میں بھائی بھائی ہیں کہیں کے رہنے والے ہوں کوئی بھی ان کی زبان ہو سب آپس میں بھائی بھائی ہیں اس لیے کہ ان کا عقیدہ ایک ہے ان کا ایمان ایک وہ خدا واحد پر ایمان رکھتے ہیں اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں وہ آخرت پر ایمان رکھتے ہیں اللہ کی کتاب پر ایمان رکھتے ہیں تو یہ ایمان کا رشتہ اور عقیدے کا رشتہ یہ سب سے مضبوط رشتہ ہے
और इसकी बुनियाद पर बहुत ताकतवर भाईचारा कायम होता है। आपस में एक दूसरे से मोहब्बत और एक दूसरे के लिए उल्फत और मवद्दत का रिश्ता कायम होता है। ये इस्लामी मुआशरे की एक बुनियाद है, उसकी एक असास, उसका एक सुतून है और इसे मजबूत करने की ज़रूरत है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस बात का ज़िक्र किया है कि अहले ईमान के लिए बाहमी अख़ुवत और महब्बत ये गैर मामूली अहमियत की हामिल चीज़ है। फरमाया हुवल्लज़ी अय्यदक बिनसरिही व बिल मुमिनीन, वो अल्लाह ही है जिसने आए पैगंबर अपनी नुसरत के ज़रिए से आपकी मदद की। व बिल मुमिनीन, और अहले ईमान के ज़रिए से मदद की। वअल्लफ बैन कुलूबिहिम, और उनके दिलों के दरमियान उल्फत पैदा कर दी। अहले ईमान के दिलों के दरमियान एक दूसरे के लिए उल्फत और महब्बत पैदा कर दी। लौ अनफ़क्त माफिल अर्ज़ जमीयन मा अल्लफ़्त बैन कुलूबिहिम, अगर आप दुनिया की सारी दौलत खर्च कर देते तो भी इनके दरमियान उल्फत नहीं पैदा कर सकते थे। वलाकिन्नल्लाह अल्लफ़ बैनहुम, लेकिन अल्लाह ने उनके दरमियान उल्फत पैदा कर दी अकीदे के ज़रिए से, ईमान के ज़रिए से। ये इतना मज़बूत रिश्ता है कि इससे ज़्यादा ताकतवर कोई रिश्ता नहीं हो सकता। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ने अपने रसूल की मदद की अपनी ताईद के ज़रिए से और अहले ईमान के ज़रिए से। अहले ईमान के दरमियान उल्फत पैदा की, उनको एक ऐसी जमात बनाया जो एक मज़बूत जमात थी, जिसके दरमियान महब्बत और अख़ुव्वत थी, और अल्लाह की मदद के बाद ये एक बहुत बड़ा सहारा है। इस बात को याद रखना चाहिए कि अल्लाह की ताईद के बाद, अल्लाह की नुसरत के बाद और अल्लाह की मदद के बाद अहले ईमान के लिए एक बहुत बड़ा सहारा आपस में एक दूसरे से उख़ुव्वत और मोहब्बत है। अय्यदक बिनसरिही व बिल मुमिनीन, अल्लाह ने आपकी मदद की अपनी ताईद के ज़रिए से और अहले ईमान के ज़रिए से, और उनके दरमियान उल्फत पैदा कर दी। तो ये बहुत बड़ा सहारा है, इसलिए आपस में अहले ईमान को अपने समाज में, अपने मुआशरे में महब्बत और अख़ुव्वत के रिश्ते को ताकतवर बनाना चाहिए, और ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए जो चीज़ें इसको मुतासिर करती हैं, जो चीज़ें इसको कमज़ोर करती हैं। ये एक बहुत बड़ा सहारा है, बाहमी अख़ुव्वत ये मुतासिर ना होने पाए। इसीलिए कुरान में कहा गया है इन्नमल मोमिनून इख़्वतुन फअस्लिहू बैना अख़वैकुम, फौरन उसके बाद कहा कि अहले ईमान आपस में भाई भाई हैं, अगर दो भाइयों के दरमियान दूरी पैदा हो जाए तो उनके दरमियान मुसालहत करा दो, उनके दरमियान दूरी को ख़त्म कर दो, उनकी जो तलखी है उसे ख़त्म करो, उन्हें एक दूसरे से करीब करो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर कभी किसी से तकलीफ़ पहुँच जाए, ऐसा हो सकता है, और कभी कभी ऐसा हो सकता है कि सलाम कलाम तर्क करने की भी नौबत आ जाए, आपने कहा 3 दिन से ज़्यादा नहीं, और सबसे पहल जो करेगा वो सबसे अफजल है, वो सबसे ज़्यादा सवाब उसे मिलेगा। तो इस उख़ुव्वत को, इस महब्बत को मज़बूत बनाने की ज़रूरत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा आने के बाद इब्तदाई जो काम किए उसमें एक काम ये था कि मुहाजरीन और अनसार के दरमियान मुआखात कायम की, भाईचारा कायम किया, और रिवायतों से अंदाज़ा होता है तकरीबन दोनों तरफ के 100 लोग, 50 मुहाजरीन 50 अनसार, एक अंसारी और एक मुहाजिर बुलाते कि तुम दोनों आपस में भाई भाई हो। इस तरह से आपने मुआखात कराया और कई नशिस्तें हुई मस्जिद नबी में भी, हज़रत अनस के घर में, और कई मरहले में जा कर के आपने इस मुआखात को मुकम्मल किया। मुहाजिरीन मक्का से आए थे, अपना सब कुछ छोड़ कर के आए थे, अपना कारोबार, अपना घर,
जो कुछ था सब छोड़ के आए थे। अब इस बात की ज़रूरत थी कि यहाँ अंसार और मुहाजरीन के दरमियान ऐसा भाईचारा पैदा कर दिया जाए कि मुहाजरीन यहाँ कोई अजनबियत महसूस न करें, और अंसार ने कोई अजनबियत महसूस नहीं होने दी, उनका इस्तकबाल किया, उनको जगह दी, उनको ठिकाना दिया, हर तरह से उनकी मदद के लिए तैयार रहे। ये मुआखात का और इस रिश्ते का ये नतीजा था कि अंसार ने अपने ऊपर मुहाजरीन को तरजीह दी। युहिब्बून मन हाजर इलैहिम वला यजिदून फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा ऊतू वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलव कान बिहिम खसासा। कुरान में अल्लाह ताला ने अंसार की सिफत बयान की है कि ये मुहाजरीन का इस्तकबाल करने वाले लोग हैं, उनको चाहने वाले लोग हैं, उनका खैर मकदम कर रहे हैं, उनको गले लगा रहे हैं, और अगर मुहाजरीन को कुछ दिया जाए तो ये महसूस नहीं करते हैं, जानते हैं कि मुहाजरीन की मदद की ज़रूरत है। ये तो लूटे पिटे हुए आए हैं, इनके पास कुछ नहीं है, और इतना ही नहीं अपने ऊपर अपने भाइयों को तरजीह देते। आपने जब मुआखात कराई, अंसार ने कहा ए अल्लाह के रसूल, हमारे मुहाजिर भाई ये अपना सब कुछ छोड़ के आए हैं, हमारे पास बागात है, हमारे पास खेती बाड़ी है, खजूर के बागात थे, तो हमारी ये ख्वाहिश है कि ये जो हमारी जायदाद है आधी तकसीम करके इनको दे दी जाए। तो मुहाजिरीन ने कहा कि नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, ऐसा कीजिए कि आप काम कीजिए, मेहनत कीजिए, जो पैदावार होगी उसमें से हम आधा दे देंगे। मुहाजिरीन ने कहा ये ठीक, हम काम करेंगे, हम मेहनत करेंगे। लेकिन वो भी एक बहाना था, अंसार खुद मेहनत करते थे, अंसार खुद काम करते थे, क्योंकि उसको उसका तजर्बा था, और पैदावार में अपने मुहाजिर भाइयों को शरीक करते थे। ये इशार और ये कुर्बानी हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ील्ला ताला अन्हु, तजारत की महारत थी उनके पास, हज़रत अनस के साथ उनका भाईचारा कायम हुआ। तो हज़रत अनस इब्न रबी ने कहा कि मैं माल असबाब जितने मेरे पास हैं मैं आधा आपको दे देता हूँ, आप मेरे भाई हैं। और यही नहीं, उन्होंने यहाँ तक पेशकश की कि एक से ज़्यादा बीवियाँ मेरे निकाह में हैं, मैं एक बीवी से अलहदगी अख्तियार कर लेता हूँ, जब इद्दत पूरी हो जाए आप उनसे निकाह कर लीजिए। तो हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने कहा बारकल्लाहु फी मालिक व अहलिक, एक तरफ ये पेशकश और दूसरी तरफ जो कमाल इस्तग़ना है। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने कहा कि अल्लाह आपके माल औलाद में बरकत दे, मैं तो एक ताजिर आदमी हूँ, मुझे तो बस बाज़ार का पता बता दीजिए। तो बनु क़ैनुक़ा का बाज़ार था, उन्होंने बता दिया और वहाँ आना जाना शुरू कर दिया हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने। और चंद ही दिनों में शादी कर ली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कपड़े पे खुशबू के आसार देखे, आपने कहा मुबारक, महर में क्या दिया है? तो उन्होंने बताया कि इतना मैंने महर दिया है। आपने कहा औलिम वलव बिशातिन, वलीमा कर लो चाहे एक बकरी ही सही। तो आप देखिए, एक तरफ अंसार की जानिब से जो जज्बात हैं, दूसरी तरफ मुहाजरीन का जो उनका अपना उस्वा है, उनका अपना इस्तग़ना है। तो इस मुआखात के ज़रिए से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक बहुत बड़ा मसला था मदनी मुआशरे का, उसको हल कर दिया। बाहर से आए हुए लोग थे, भाई भाई बना दिया, वो एक दूसरे के शरीक हो गए, एक दूसरे के मददगार हो गए, और ऐसी उख़ुव्वत कायम हुई कि अपने ऊपर अपने भाई को तरजीह देने लगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया वअतसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू, तुम सब मिलके अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और आपस में अलग अलग मत रहो। अल्लाह की रस्सी क्या है? अल्लाह का दीन है, अल्लाह की किताब है,
अल्लाह की किताब को, अल्लाह की दीन को, यही अल्लाह की रस्सी है, इसको मुत्तहिद होकर के मजबूती से थाम लो और जुदा जुदा मत रहो। तुम्हारे दरमियान इंतशार नहीं होना चाहिए, तुम्हारे दरमियान तफरका नहीं होना चाहिए, तुम्हारे दिलों में एक सुलही के लिए मोहब्बत होनी चाहिए। वज़कुरू नेमतल्लाह अलैकुम, और अल्लाह ने जो तुम्हारे ऊपर नेमत की है उसको याद करो। इज़ कुंतुम आदान फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनेमतिही इख़वाना, तुम एक दूसरे के दुश्मन थे इस्लाम से पहले, इस्लाम लाने से पहले तुम्हारे दरमियान अदावत थी, तुम्हारे दरमियान दूरी थी, तुम्हारे दरमियान नफरत थी, लेकिन अल्लाह ताला की नेमत के नतीजे में तुम भाई भाई बन गए। इस्लाम के नतीजे में, इस अकीदे के नतीजे में तुम एक दूसरे के भाई बन गए। इज़ कुंतुम आदान फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनेमतिही इख़वाना, याद करो तुम एक दूसरे के दुश्मन थे, इस नेमत के नतीजे में एक दूसरे के भाई बन गए। वकुंतुम अला शफा हुफ्रतिम मिनन नार, और तुम आग के गड़े के किनारे खड़े हुए थे, तबाही, तबाही के दहाने पर खड़े थे, बर्बादी के दहाने पर खड़े थे। फअनकज़कुम मिनहा, अल्लाह ने तुमको उससे बचा लिया, हिदायत के ज़रिए से, अपने नबी के ज़रिए से, कुरान के ज़रिए से, रोशनी के ज़रिए से, कुफ्र और शिर्क और जलालत और गुमराही के गड्ढे के किनारे तुम खड़े हुए थे, उस तबाही से अल्लाह ताला ने तुमको बचा लिया। तुम एक तबाही से दो चार थे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हमारी और अम्बिया की मिसाल तो ऐसे ही है कि जैसे चिराग जला दिया गया हो रात के अंधेरे में और परवाने उसके ऊपर टूट करके अपनी जान दे रहे हों और कोई उनको बचाने की कोशिश कर रहा हो, तो हमारा हाल यही है कि जो लोग जहन्नम की तरफ जा रहे हैं, तबाही की तरफ जा रहे हैं, हम उनको बचाने की कोशिश कर रहे हैं, हम उनको जन्नत के रास्ते पर लाने की कोशिश करते हैं। इस कुंतुम आदान फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनेमतिही इख़वाना वकुंतुम अला शफ़ा हुफ़्रतिम मिनन नार फअनक़ज़कुम मिनहा, तुम आग के गड्ढे के किनारे खड़े हुए थे, अल्लाह ने तुमको उससे बचा लिया। कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिह लअल्लकुम तहतदून, अल्लाह इसी तरह से अपनी आयतें वाज़े करता है ताकि तुम राह रास्त पे आ सको और रुश्द और हिदायत के रास्ते पे तुम चल सको। तो ये एक बहुत बड़ी बुनियादी चीज़ है कि मुस्लिम माशरे के अंदर, अहले ईमान के अंदर आपस में एक दूसरे के लिए मोहब्बत का जज्बा होना चाहिए, उख़ुवत का जज्बा होना चाहिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल-मुस्लिमु अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई, कोई भी मुसलमान हो, कहीं का भी मुसलमान, क्योंकि उनका अकीदा एक है, उनका रब एक है, उनकी किताब एक है, उनका रसूल एक है। अल-मुस्लिमु अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई। ला यज़लिमुहु वला युस्लिमुहु, मुसलमान मुसलमान के ऊपर जुल्म नहीं कर रहा, मुसलमान मुसलमान के ऊपर जुल्म नहीं कर सकता, मुसलमान को अपने भाई पे जुल्म नहीं करना चाहिए, ज़्यादती नहीं करनी चाहिए। जुल्म और ज़्यादती और नाइंसाफ़ी ये तो अख़ुवत के ख़िलाफ़ बात है, आम लोगों के साथ नहीं करनी चाहिए, अपने भाई के साथ कैसे करेंगे, आम इंसानों के साथ भी नहीं करनी चाहिए। इस्लाम की तालीम यही है कि किसी के साथ जुल्म नहीं होना चाहिए, किसी के साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। तो मुसलमान मुसलमान का भाई है, वो अपने भाई पे जुल्म नहीं कर सकता, और इतना ही नहीं वला युस्लिमुहु, और उसको बेयारो मददगार भी नहीं छोड़ सकता। ऐसा भी नहीं हो सकता कि जुल्म हो रहा वो तमाशा देखे, वो गैर जानिबदार रहे, अगर उसके भाई के ऊपर जुल्म हो रहा है उसकी मदद करेगा, वो मजलूम के साथ खड़ा होगा, वो जालिम के खिलाफ खड़ा होगा, अपने मजलूम भाई की मदद करेगा, उसको बेयारो मददगार नहीं छोड़ सकता, नहीं छोड़ना चाहिए। ईमानी उखुवत के खिलाफ बात है, बाहमी उखुवत और मोहब्बत के खिलाफ ये बात है कि किसी के ऊपर जुल्म हो और आप खामोश रहें, आपका पड़ोसी सताया जाए, आप गैर जानिबदार रहें, ऐसा अहले ईमान का शेवा नहीं। वला युस्लिमुहु, मुसलमान मुसलमान को बेयारो मददगार भी नहीं छोड़ सकता, बल्कि उसकी मदद करेगा।
उसका साथ देगा। फिर फरमाया कि जो अपने भाई की ज़रूरत पूरी करेगा, कान अल्लाह फी हाजती, अल्लाह उसकी ज़रूरत पूरी करेगा। आप अपने भाई की ज़रूरत पूरी करेंगे, उसके साथ खड़े होंगे, उसकी मदद करेंगे, अल्लाह आपकी मदद करेगा, अल्लाह आपकी ज़रूरत को पूरी करेगा। और अगर आपने अपने भाई की मुसीबत को दूर किया तो अल्लाह ताला इसके नतीजे में क़यामत के दिन आपकी मुसीबतों को दूर करेगा। इससे ज़्यादा फ़ज़ल क्या हो सकता है, इससे ज़्यादा खुशनसीबी की बात क्या हो सकती है कि अगर आप यहाँ मदद करते हैं अपने भाइयों की, अल्लाह आपकी मदद करेगा। आप अगर उनकी मुसीबतों को दूर करते हैं, अल्लाह आपकी मुसीबत को दूर करेगा। और फिर फरमाया, मन सतर मुसलिमन सतरहुल्लाह यौमल क़ियामा, जो मुसलमान की पर्दा पोशी करेगा तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके ऐब की पर्दा पोशी करेगा। हर इंसान कमज़ोरियों से दोचार होता है, कौन इंसान है जिसके अंदर कमज़ोरी ना हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप अपने भाइयों की कमज़ोरियों को इधर उधर बयान करते फिरें और उसको बदनाम करें और उसके ऊपर इल्ज़ामात लगाएं। वाकई अगर कोई आए भाई, आप उससे बताइए, उसकी पर्दापोशी कीजिए, तो अल्लाह ताला आपकी पर्दापोशी करेगा क़यामत के दिन। और अल्लाह ताला किस तरह से पर्दापोशी करेगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला बंदे मोमिन को अपने करीब करेगा और उससे कहेगा कि तुमको फला गुनाह याद है, तुमको फला मासियत याद है जो रात के अंधेरे में तुमने किया था, जो तन्हाई में तुमने किया था। बंदा सोचेगा कि अब तो मैं काम से गया, अब मेरा मुहासबा हो रहा है, अब तो मैं काम से गया और मैं अल्लाह के अजाब से, उसकी गिरफ्त से बच नहीं पाऊंगा। उसकी एक एक कमज़ोरियों को याद दिलाएगा, उसने जो नाफरमानियाँ की हैं अल्लाह ताला उसे याद दिलाएगा। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाएगा कि देखो, दुनिया में मैंने तुम्हारी पर्दापोशी की थी और आज यहाँ मैं तुझे माफ़ करता हूँ। ये कब होगा, जब आप अपने भाई की पर्दापोशी करेंगे, जब आप उसके ऊपर कीचड़ नहीं उछालेंगे, जब आप उसको बदनाम नहीं करेंगे, जब आप उसके खैरख्वाह होंगे, तो आपका रब आपके ऊपर मेहरबान होगा। और उस दिन मेहरबान होगा जिस दिन आप अल्लाह की मेहरबानी के मोहताज होंगे, कोई मदद करने वाला नहीं होगा, कोई मददगार नहीं होगा, कोई अंसार नहीं होगा, कोई साथ देने वाला नहीं होगा। ये दुनिया में जितने लोग आगे पीछे आपके घूमते हैं, नफसी नफसी का आलम होगा, बाप औलाद की फिक्र नहीं करेगा, औलाद बाप की फिक्र नहीं करेगा, बीवी शौहर की फिक्र नहीं करेगी, शौहर बीवी की फिक्र नहीं करेगा। उस दिन अल्लाह ताला आपकी सतरपोशी करेगा अगर दुनिया में आप ईमानी उखुवत के तकाज़ों को पूरा करेंगे। तो मेरे भाई और मेरे बुज़ुर्गों, इस्लामी मुआशरे और इस्लामी समाज की एक बहुत बड़ी बुनियाद, बहुत बुनियादी जो उसकी एक चीज़ है, वो हमारी उखुवत और हमारी भाईचारा है। अल्लाह की मदद के बाद बहुत बड़ा सहारा है, उसको मजबूत करने की ज़रूरत है। और जो चीज़ें उसको कमज़ोर करती हैं, उन चीज़ों से बचने और उनसे इज्तनाब करने की ज़रूरत है। अल्लाह हमें इस्लामी उखुवत की अहमियत को समझने की तौफीक दे, उसके तकाज़ों को पूरा करने की तौफीक दे, और उन तमाम चीज़ों से अल्लाह ताला हमें महफूज रखे जो हमारे ईमानी रिश्ते को, बाहमी उखुवत को कमज़ोर और मुतासिर करने वाली हों। आमीन। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।